गाड़ी रे थाए हर्न तेबे ताहा चारि चकिया हेउ किंबा दुई चकिया सब प्रकार गाड़ी रे थाए हर्न। साधारणतः सड़क रे बहुत भिड़ जमे और सेई भिड़ को हटाइबा पई और सामना वाला को अलर्ट करिबा पई हर्न रखा जाय थाए। जानवाहन रे हर्न व्यवहार हेले दुर्घटना बढ़ती हुए। आमे ट्रेन रे हर्न मध्य सुनिचु जहा अनेक दूर दूर को सुबि थाए। किंतु जदि सबु जानवाहन रे हर्न रहिछि ताहले कोन विमान गुडिकर भी हर्न रहि थाए? एमिति प्रश्न आपनक मन को निश्चय केबे ना केबे आसीथिबो। तबे चलंतु जानिबा विमान रे हर्न रहि थाए कि नाही ओ जदि थाए ताहा केउ भली काम रे आसे। विमान रे भी हर्न रहि थाए किंतु एहार व्यवहार सेमिति हुएनी जहा आपण माने भाबुछंती। रास्ता रे सिना भिड़ और जाम हटाइबाकू कार बस बाइक आदि रे हर्न लागि थाए किंतु आकाश रे से भली स्थिति न थाए। तेणुकरी एठारे विमान रे हर्न रो आवश्यकता कोन बे होई पारे? तेणुकरी एठारे विमान रे हर्न रो आवश्यकता कोन बाहि पारे? आकाश रे पक्षी मानकु हटाइबा पई हुए तो हर्न लागिथिबो किंतु एते उच्चतारे पक्षी मानकु हर्न रो शब्द सुबि न थाए। तेबे विमान रे हर्न रो व्यवहार जोगाजोग उपकरण रूपरे करा जाय थाए अर्थात ग्राउंड रू होय थाए। आकाशरू ग्राउंड रे थिबा इंजीनियर मानक सह ओ निज सहकर्मी सह विमान रो पायलट संपर्क करिबा पई हर्न रो व्यवहार करती। केवल सेतिकि नुहे केबिन रे अन्य स्टाफ और यात्री सह संपर्क करबा को भी एही हर्न रो व्यवहार करा जाय। आ जानंती एही हर्न टी केउठारे लागे? इंस्ट्रूमेंट पैनल रे एक बटन लागि थाए जा उपरे जीएनडी लिखा होय थाए। सेठारे प्रेस कले एहा बाजी उठे अर्थात एही स्थान रे ही हर्न रो संजोग होय थाए। जदि कोनोसी आपत्कालीन स्थिति उपजे ताहले भी हर्न बाजी उठे। बाकी प्रति स्थिति पई भिन्न भिन्न प्रकार रो हर्न रो शब्द रहिछि जा फल रे केउ असुविधा पई हर्न बाजुछि ताहा सहजरे समस्त को जणा पड़ि थाए। हर्न भली विमान रे भिन्न भिन्न लाइट रो भी व्यवहार करा जाय। एथि पई पायलट माने एकाधिक रंगर आलोक व्यवहार करंती जेउथिरे प्रत्येक आलोकर भिन्न अर्थ रहि थाए। विमान रे एही भली अनेक कथा अछि जहा समस्त को जणा न थाए। जेमिति कि समस्ते भाबंती विमान रे जे माने मलमूत्र त्याग करती से सबु आकाश मार्गरु तळकु खसी पड़ि थाए किंतु एमिति कोनोसी भी घटना घटे नाही। विमान रे यात्री माने व्यवहार करुतबा बाथरूम रे एक 200 गैलन रो टैंक लागि थाए। ए टैंकर विमान रे यात्रा करुतबा समय रे समस्त मलमूत्र एवं पानी आदि को संचय कर रखे। ताछड़ा विमान गुड़िकरे वैक्यूम टॉयलेट रो सुविधा रही थाए जहा कि पानी और मल दुईटी को अलग करि थाए। सबु उड़ान शेष रे एही 200 गैलन रो टैंकर खोला जाय एवं तापरे सफाई कर्मचारी एही टैंकर को सफा करि थांती। ब्यूरो रिपोर्ट नंदीघोष डिजिटल।